सर बिहार में अवगत है कि हम अभी आजादी के 75वें वर्ष। मैंने बिहार सरकार के कैबिनेट मंत्री के तौर पर नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में शपथ लिया था। तब पता होगा शुरू में कि उद्योग में क्या हो सकता है, लेकिन अगर हिम्मत से, मेहनत से और एक नेक जज्बे से काम शुरू किया जाए तो हर काम बड़ा होता है। कोई काम छोटा बड़ा नहीं होता। बिहार में नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में हर क्षेत्र में बिहार आगे बढ़ा है, लेकिन उद्योग और रोजगार का विषय एक बड़ा खड़ा रहा है। और पिछला मैंडेट भी हम लोगों को उद्योग लगाने के लिए और रोजगार दिलाने के लिए मिला। अगर हम बिहार के लोगों को पलायन न करना पड़े, बिहार से बाहर न जाना पड़े, इसके लिए हम लोगों ने पूरा प्रयास किया। मेरा सौभाग्य है कि माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी के साथ 5 साल मैंने केंद्र में भी मंत्रिमंडल में अटल जी के साथ में काम किया, तो मैं जानता हूं कि वो विकास पुरुष है, विकास के रास्ते पर चलते हैं। उनका पूरा साथ और समर्थन रहा। अभी हम लोगों ने सोचा कि आज बिहार को भी हिसाब दे दिया जाए। ऐसे तो 10 तारीख कल है, ऑफिस जिस दिन से संभाला, मैं कल बिहार इंडस्ट्री एसोसिएशन में भी 12 बजे उन लोगों ने इस पे हमें बुलाया की स्थापना के लिए 38,906 करोड़ का प्रस्ताव मिला है। नए साल में SIPB में बैठक में 62 नए उद्योग की स्थापना के लिए जो निवेश का प्रस्ताव 1166.58 करोड़ स्वीकृत नए साल में हुए। ये जो साल है जिसमें शुरुआत हुई है, मतलब जनवरी में ही, उसमें हम लोगों ने 1000 का आंकड़ा पहले ही महीने में छुआ है। यहीं पर जबकि इथेनॉल में हमारा कोटा कम हुआ, पहले 18 करोड़ लीटर हुआ, बढ़ाकर 36 करोड़ लीटर हम लोगों ने प्रयास करके करवाया। हमारे पास 170 करोड़ लीटर का प्रस्ताव है, लेकिन ये कोटा जब बढ़ेगा तो और भी इकाई लग जाएगी। इसमें हमारी जो इथेनॉल पॉलिसी थी वो 30 जून को 2021 को समाप्त हो गई, और इसमें 3 महीने में ही 30,000 करोड़ के प्रपोजल आ गए थे। लेकिन कोटा कम है, आगे कोटा मिलेगा, क्योंकि इथेनॉल को अब ब्लेंडिंग करने में फ्लेक्सी जो इंजन होता है, जो 100% इथेनॉल पे भी चल सकता है, इसके बनाने के आदेश बिहार सरकार ने दे दिए हैं। उस पर काम हो रहा है उसी तरह का। लेकिन जब अरुण बेवरेज के रवि जयपुरिया आए, हमने उनसे गुजारिश किया तो उन्होंने उसमें फ्रूट जूस भी ऐड कर दिया, और मुझे बताते हुए खुशी हो रही है कि उसमें 2 चरणों में 557.29 करोड़, यानी 557 करोड़ का, उसमें थोड़ा सा उधर बातचीत कम कीजिए ना, तो थोड़ा बाकी सब अपने होते हैं, तो उनके जो सपने हैं वो देखे जाएंगे। और सपनों पर सरकार ने कोई टैक्स नहीं लगाया है, क्योंकि बिहार में कुछ ज्यादा ही लोग देख रहे हैं। तो उन सपनों पर हम लोग इस बजट में भी, जो नया बजट आएगा, जो रखा जाएगा बिहार सरकार की तरफ से, उसमें विपक्षी के सपने पर कोई टैक्स नहीं लगाया जाएगा। वो सपने देखते रहें। ये सरकार नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी और जदयू चट्टानी एकता के साथ अपने 2 सहयोगी VIP और मांझी जी की पार्टी के साथ अच्छे से काम करती रहेगी। और ये शुरुआत है, क्योंकि कोरोना काल का ये पीरियड है। मैं आपको ये भी बता दूं कि पिछले कोरोना काल में प्रदान किया जा रहा है। आराम से हम अपने पत्रकार मनीषों से श्री